दोस्तों, इस ड्रेनेज होल से काफी समय से किसी के रोने की आवाजें आ रही थी, तो इसी की जांच करने के लिए इन्होंने यहाँ पर एक कैमरा सेट कर दिया और बाहर बैठकर इस जगह की जांच करने लगे। और फिर एक दिन इनको ड्रेनेज लाइन में दो आंखें चमकते हुए दिखाई देती हैं और एक कुत्ता सामने निकल कर आता है जो काफी समय से इस ड्रेनेज लाइन में फंसा हुआ था। आसपास के लोगों से बात करने पर पता चलता है कि पहाड़ी पर एक आदमी का डॉग 20 दिन पहले गुम हो गया था। जब इस कुत्ते का मालिक यहाँ पर आकर उसका नाम पुकारता है तो कुत्ता तुरंत बाहर की ओर चला आता है और अपने मालिक को देखकर जोर जोर से रोने लगता है। फिर इसका मालिक अंदर उतरता है और बच्चों की तरह इसको गोद में लेकर बाहर निकाल लेता है। 20 दिनों के बाद अपने कुत्ते को वापस जिंदा देखकर इसका मालिक भी बहुत खुश होता है।